हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू IFAS एंड इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस ए गेम चेंजिंग स्ट्रेटजी फॉर क्रैकिंग एग्जाम्स। वेदर यू आर ए स्टूडेंट प्रिपेयरिंग फॉर एन इम्पॉर्टेंट टेस्ट और एन इंडिविजुअल लुकिंग टू एनहांस योर नॉलेज एंड स्किल्स, दिस स्ट्रेटजी विल हेल्प यू टू अचीव योर डिजायर्ड रिजल्ट्स। एग्जाम्स कैन बी वेरी डॉन्टिंग बट विद द राइट अप्रोच यू कैन एस देम एंड अचीव योर गोल्स। In this video, we will share with you a strategy that has helped many students to excel in their examinations and achieve outstanding results. This strategy is not only effective but also easy to implement. So, if you want to learn a game-changing approach to crack the exam, then this video is for you. So, without further delay, let's dive in and discover the secrets to acing the examinations. Okay, let's move. So, as you already know that our batches has been launched on 1st of May. These are the subjects, these are the courses we are offering: Management, Commerce, Geography, Economics, Computer Science, English, Paper 1. I will be taking Geography subject, okay? And you can call to our number and you can download our application, which is our free application. And you will get all the materials, tons of materials there. Daily practice papers, teachers handout, previous year question papers, discussion. And most importantly, our scholarship test is going to be live soon. Okay, so stay tuned for that. All right, very exciting news is coming for you. So the strategy I have talked in the intro, you know, I have introduced a, you know, it's a brainchild of me that there should be, you know, a 5R success formula. Okay, what is that? Those 5R, see, these are those R: research, resourcefulness, regularity, revision, and relaxation. Okay, so the first strategy, which is research. Okay, so the first strategy, you know, it begin by thoroughly understanding the syllabus and exam pattern. You know, this is applicable in all the examinations which is competitive in nature. You know, it will help you to crack the examination for sure. So we should start by doing research of what? The syllabus, the exam pattern, and weightage of each topic. You know, every point we are discussing is very important. Okay, so second is analyzing previous year question papers to identify trends. Very important ki what is the trend going on. Okay, by going through the previous year question papers, you can understand, you can know that which what type of trends going on in recent times. Whatever your UGC, UPSC, RPSC, whichever exam, so by analyzing previous year question paper, you can identify trends, you can know about frequently asked questions and the evolving nature of the examination, that how the examination is going to evolve and how it is evolving since past 5 to 6 years. Okay, so this research na, it will help you in forming a focused and effective study plan. It's a very important ki study plan jo banate hain wo kaise banate hain, wo aise hi banate hain. Previous revision paper dekh liye aur jo frequently asked questions hain mock test wagera mein wo dekh liye aur jo ki exam ka nature jo ki evolve ho raha hai wo dekh liya. Theek hai, to this is the first R. The second one is regularity. So curate a list of high quality resources including books, online courses and study materials from trusted sources.
ओके, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि जो एक लिस्ट होती है हाई क्वालिटी कंटेंट की, वो आपको एक लिस्ट बनानी है उसकी, ठीक है। कनेक्ट विथ सक्सेसफुल कैंडिडेट्स, मतलब जो जिन्होंने क्लियर कर लिया है वो एग्ज़ाम, उनके आप कनेक्शन में जाइए, ठीक है। उनका एक्सपर्टीज़ जो है वो जानिए सब्जेक्ट के अंदर, आपके टीचर से हेल्प लीजिए, उनसे इंसाइट्स लीजिए, एडवाइस लीजिए, ठीक है। एंड डोंट हेजिटेट टू ज्वाइन स्टडी ग्रुप्स और ऑनलाइन फोरम्स वेर यू कैन डिस्कस, शेयर एंड क्लेरिफाई डाउट विथ योर पीयर्स। ये हमने ये सुविधा दी है, सभी जो सब्जेक्ट हैं उनका हम लोगों ने टेलीग्राम एक ग्रुप बना रखा है, वहाँ पर आप लोग हम लोगों से जुड़ सकते हो, आप अपने पीयर से जुड़ सकते हो, जो कि आपके साथ जो बैच के अंदर आप उनसे इंटरेक्ट कर सकते हो, ठीक है। फिर बाद में ये है दूसरा आर, थर्ड आर इज रिसोर्सफुलनेस। द रिसोर्सफुलनेस इट मींस दैट एस्टैब्लिश ए डेली रूटीन दैट इंक्लूड डेडिकेटेड स्टडी आर्स। ये फिक्स कर लेना है कि कितने घंटे मुझे पढ़ना है रोज, ऐसा नहीं कि एक दिन तो 10 घंटे पढ़ लिए और एक दिन तीन ही घंटे 3 आवर्स में खत्म हो गया सब कुछ फिनिश। यू नो, हैव द मिडल अप्रोच, जैसे कि 5 to 6 आवर्स रेगुलरली इज बेटर देन स्टडिंग 10 आवर्स अ डे एंड द नेक्स्ट 3 आवर्स अ डे, ठीक है ना। इससे अच्छा है कि 5-6 घंटे एक ही दिन में कंसिस्टेंसी रखनी है, ठीक है। डेडिकेटेड स्टडी आवर्स, प्रैक्टिस सेशंस एंड टाइम फॉर सेल्फ असेसमेंट, ठीक है ना। करे जा रहे हैं और पता ही नहीं चल रहा कि वेयर वी आर स्टैंडिंग, सो सेल्फ असेसमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट। आप जो मॉक टेस्ट देते हो तो उसमें जो नंबर आते हैं आपके, तो उसमें जो आपका एक सेल्फ असेसमेंट हो जाता है मॉक टेस्ट से, ठीक है ना, कि हम कितने पानी में है, ठीक है। तो देन व्हाट यू विल डू, सेट स्मॉल अचीवेबल गोल्स एंड ट्रैक योर प्रोग्रेस रेगुलरली। जैसे हमारे यहाँ पे IFAS में वीकली टेस्ट होते हैं, तो वो इसलिए होते हैं टू ट्रैक अवर प्रोग्रेस रेगुलरली, ठीक है। स्टेइंग कंसिस्टेंट इज क्रूशियल टू मास्टरिंग द सब्जेक्ट मैटर एंड बिल्डिंग कॉन्फिडेंस। रेगुलरिटी से क्या होगा, ये जो कंसिस्टेंसी से क्या होगा कि आप उस सब्जेक्ट मैटर में मास्टरी कर सकते हो और आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस भी आएगा, ठीक है। तो ये था थर्ड रिसोर्सफुलनेस। देन कम्स द फोर्थ वन, द रिविजन, ठीक है। फोर्थ आर है, ठीक है। सिस्टमैटिक रिविजन इज असेंशियल फॉर रिटेनिंग इंफॉर्मेशन एंड रीइंफोर्सिंग द अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। एक जो सिस्टमैटिक रिवीजन होता है वो क्या होता है, एक असेंशियल पार्ट होता है कोई भी एग्जामिनेशन का। आपने पढ़ लिया और उसको रिवाइज नहीं किया तो व्हेन यू विल बी गोइंग इन द एग्जामिनेशन हॉल, सारा वो दिमाग से निकल जाएगा कि क्या हुआ, इतना सारा पढ़ा था और वो दिमाग में रिटेन नहीं कर रहे। तो रिवीजन से क्या होता है, रिटेन पावर इंक्रीज होती है, ठीक है ना। सेकेंड इज अलोकेट टाइम फॉर पीरियोडिक रिवीजन ऑफ द एंटायर सिलेबस, कि पूरे सिलेबस को इतने टाइम पे पीरियोडिक टाइम पे एक जो भी टाइम लिमिट है उसमें पीरियोडिक रिवीजन करना है उसका, ठीक है, पूरे सिलेबस का पीरियोडिक रिवीजन, ठीक है। एज वेल एज मॉक टेस्ट एंड सॉल्विंग PYQs। देखो ये जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से कितनी बार मेंशन हुआ है, तो इसका मतलब ये सबसे इंपॉर्टेंट एक एस्पेक्ट है किसी भी प्रिपरेशन में, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स एंड मॉक टेस्ट। प्रीवियस ईयर में तो जो पिछले साल आ गए हैं, अब मॉक टेस्ट क्या होता है कि पिछले जो क्वेश्चंस होते हैं उन पे बेस्ड नए क्वेश्चंस, ठीक है ना। सो व्हाट रिवीजन विल डू, दिस विल हेल्प यू आइडेंटिफाई योर स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस, ठीक है, स्ट्रेंथ एंड वीकनेस पता चलेंगे उनसे, एंड मेक नेसेसरी एडजस्टमेंट्स टू योर स्टडी प्लान, ठीक है। अगर आपका कोई टॉपिक है वो समझ नहीं आ रहा है, ज्यादा ही मतलब उसमें नंबर कम आ रहे हैं बार बार, तो यू कैन अलोकेट मोर ऑफ योर स्टडी प्लान टू दैट सब्जेक्ट, ठीक है, या दैट टॉपिक। एंड द लास्ट आर इज रिलैक्सेशन, ठीक है। एंड रिलैक्सेशन कैन बी फाउंड ऑन IFAS अप्लीकेशन। सो योर फिफ्थ आर इज रिलैक्सेशन एंड The IFAS application ना, it will give you relax। इसमें सब कुछ आपको मिल जाएगा, ठीक है। Daily practice papers मिल जाएंगे, previous year के questions paper discussion मिल जाएगा, ठीक है, और teacher का handout जो होता है वो मिल जाएगा, handouts मिल जाएंगे आपको, ठीक है ना। और अब तो scholarship test भी आ रहा है,
तो यू कैन अटेम्प्ट दैट टेस्ट है ना, एंड चेक दैट वेयर यू आर स्टैंडिंग, बिकॉज ओनली वन मंथ एंड 40-45 डेज आर रिमेनिंग. ओके, सो इट विल बी अ मॉक टेस्ट फॉर यू, फुल सिलेबस मॉक टेस्ट. ठीक है, सो स्टे ट्यून्ड. एंड जोक्स अपार्ट, रिलैक्सेशन में क्या होगा कि वाइल इट इज असेंशियल टू वर्क हार्ड, ऑब्वियसली एवरीवन इज वर्किंग हार्ड, बट इट इज इक्वली इंपॉर्टेंट टू मेंटेन ए हेल्दी बैलेंस बिटवीन स्टडीज एंड रिलैक्सेशन. ओके, सो एंगेज इन एक्टिविटीज दैट हेल्प यू अनविंड. जो सबकी एक अलग अलग प्रायोरिटीज होती है, किसी को मूवी देख के रिलैक्स होता है, ठीक है, किसी को आउटडोर जो एक्टिविटी करके रिलैक्सेशन मिलता है. तो आप अपना रिलैक्सेशन जो एक्टिविटी है वो पहचानो कि आपको क्या अच्छा लगता है, किसी को गेम्स खेलना पसंद है. तो इस तरह से जो भी आपको रिलैक्स देता है वो आप काम कीजिए. ठीक है, कोई किसी को एक्सरसाइज करना पसंद है, बट लाइक मोस्ट रिकमेंडेड इज फिजिकल एक्सरसाइज, मेडिटेशन, यू नो, परस्यूइंग ए हॉबी. कोई भी आपकी जो हॉबी है वो, जो कि एक ऐसी हॉबी चाहिए कि इनडायरेक्टली वो आपके प्रिपरेशन में हेल्प करें और आपको मजा भी आए. ठीक है, सो दिस विल कीप योर स्ट्रेस लेवल्स इन चेक एंड इम्प्रूव योर ओवरऑल परफॉर्मेंस. ठीक है, तो दीज वर द 5 आर्स. ठीक है, सो आप इसको ट्राई कीजिए, अपने प्रिपरेशन जो पीरियड है उसमें, यू नो, अपना उसको अपने अंदर ढालने की कोशिश कीजिए कि इन 5 आवर्स को मैं रोज रेगुलरली फॉलो करूंगा या करूंगी. ठीक है, सो दैट्स इट. एंड लास्ट इंफॉर्मेशन दैट आवर RPSC MPPSC बैचेस आर आल्सो लाइव एंड दीज आर द सब्जेक्ट्स वी आर ऑफरिंग, जूलॉजी, बोटनी, केमिस्ट्री, फिजिक्स, मैथमेटिक्स फॉर RPSC एंड बोटनी, जूलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स, मैथमेटिक्स, इकोनॉमी, इंग्लिश एंड कॉमर्स फॉर MPPSC एग्जाम. ठीक है, सो जॉइन ऑन आवर, रजिस्टर योर सेल्फ ऑन आवर एप्लीकेशन एंड यू विल फाइंड ऑल द इंफॉर्मेशन देयर. ठीक है, चलिए, थैंक यू, हैप्पी लर्निंग, कीप ग्रोइंग.